नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो आपके सेहत से जुड़ा हुआ है, तो इसलिए प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, जैसे कि घुटने में कट का आवाज़ आता है और दर्द रहता है, तो अभी ठंडी शुरू हुआ है, तो ऐसे टाइम पे आप ये कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं अखरोट मंगवाया हूँ और इसका सेवन करने वाला हूँ। तो ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। घुटने का जब ग्रीस ख़त्म हो जाता है तब कट करता है, और आप ये चीज़ गूगल पे देख सकते हैं, है ना। तो ये बहुत फ़ायदेमंद होता है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, मैं इसको अमेज़न से मंगवाया था, और दोस्तों ये वीडियो को